खांसी, जुकाम, सर दर्द, गले में दर्द किसी भी मौसम में हो सकता है, लेकिन इन छोटी छोटी समस्याओं के लिए हर बार डॉक्टर के पास जाना जरूरी नहीं है, क्योंकि इनका इलाज हमारी किचन में ही मौजूद है। सर्दी, खांसी और जुकाम होने पर आज भी कई भारतीय किचन में मौजूद इंग्रेडिएंट्स पर भरोसा करते हैं। हमारी रसोई में ही ऐसे बहुत से घरेलू नुस्खे मौजूद हैं जिनसे सर्दी, खांसी, जुकाम जैसी छोटी मोटी समस्याओं को आसानी से दूर किया जा सकता है। चाहे गर्मी में होने वाला सर्दी, खांसी, बुखार हो या फिर आपको बदलते मौसम में होने वाला सर्दी, खांसी, बुखार हो, सिर्फ मात्र इस तेल से आप सर्दी, खांसी से होने वाली समस्याओं से छुटकारा पा सकते हैं। बनाने का तरीका क्या है, चलिए मैं आपको बताती हूँ। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें। पास में जो बेल आइकन है उसे दबा के ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आपको मिल पाए। कपूर मिलाए के सीना पे लगाए ले तो खांसी जुकाम सब खत्म। सरसों के तेल में कपूर मिलाए के और सीना पे लगावे, सब में मुँह पे सब पे लगावे तो खांसी जुकाम सब खत्म। तो सबसे पहले इस नुस्खे को बनाने के लिए हमें चाहिए होगा कपूर। तो यहाँ पे पूरी डिब्बी ले रखी है मैंने। ये देखिए कुछ इस तरह से रहता है। मैं दिखा इसलिए रही हूँ जिससे कि आप अच्छे से देख लें, काफी लोगों को समझ नहीं आता है। तो आपको ना बड़ा डिब्बा लेने की जरूरत नहीं है, आप छोटा छोटा इसका पैकेट आता है ना, वो भी ले सकते हैं। और अब हमें चाहिए होगा एक बर्तन। तो चाहे आप लोहे की कढ़ाई ले लीजिए, तवा ले लीजिए, या कोई छोटा सा भगोना हो वो ले लीजिए। तो मैंने यहाँ पे ये देखिए तड़का पैन ले रखा है। तो इसमें हम डाल देंगे 1 बड़ा चम्मच के करीब शुद्ध सरसों का तेल। अगर शुद्ध सरसों का तेल अगर ना मिले तो आप मार्केट वाला भी ले सकते हैं, कोई इसमें वो नहीं है। वैसे अगर शुद्ध रहेगा तो ज़्यादा फायदा करता है। वैसे भी सरसों का तेल जो होता है जुकाम के लिए बहुत ही अच्छा होता है। अब मैंने तड़का पैन को गैस के ऊपर रखा है और इसको हमें अच्छे से गर्म हो जाने देना है। तब तक इसे हमें गर्म करना है जब तक इसमें से एक बढ़िया सा धुआं ना उठने लगे। मतलब ये तेल है ना, इसको पक जाने देना है। हम लोग क्या करते हैं, मार्केट से बहुत सारे बाम लेके आते हैं और अपने बच्चों के लगाते हैं, खुद भी लगाते हैं। जब सर्दी जुकाम होता है हर कोई लगाता है। तो वो बाम अगर आप लेके आएंगे ना और उसको लगाएंगे तो वो एक तो महंगा पड़ता है, साथ ही बच्चों को तो बिल्कुल भी नहीं लगाना चाहिए वो बाम वगैरह। और ये जो नुस्खा है ना एकदम सस्ते में घर में ही हम बना के तैयार कर सकते हैं और 100% ये सेफ है, यानी कोई भी इसका साइड इफेक्ट नहीं है। अभी देखिए तेल भी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है, शायद आपको नहीं दिखता हो। ये देखिए धुआं बढ़िया से इसमें उठने लगा है। अब हम कपूर की एक डेली इसके अंदर डाल देंगे और आंच को बिल्कुल कम कर दिया है मैंने। और डालते ही देखेंगे ये जो कपूर है इस तेल में अच्छे से घुल जाएगा। और जब पहली डेली अच्छे से घुल जाए इसके बाद दूसरी डेली ले लीजिएगा, उसको भी इसके अंदर डाल देना है और उसको भी अच्छे से मेल्ट कर लेना है। तो देखिए मैं अपने चैनल पे कोई भी अगड़म झगड़म आपके लिए नुस्खे नहीं लेके आती हूँ। हालांकि बाबा जी मुझे काफ़ी सारे नुस्खे बताते रहते हैं, मैं सिर्फ वही नुस्खे आपके साथ शेयर करती हूँ जो मुझे लगता है आपके लिए पूरी तरह से सेफ है, आपके लिए कोई भी नुकसान नहीं करेंगे। तो देखिए गैस को यहाँ पे मैंने बंद कर दिया है। और अगर आपको इन नुस्खों से कोई भी परेशानी होती है, आपको लगता है ये फ़ायदा नहीं करते हैं, तो आप इसको बिल्कुल भी बंद कीजिए, मत लीजिए। ज़रूरी नहीं है कि ये आप सभी को फ़ायदा करे, क्योंकि देखिए सबका शरीर अलग अलग होता है। तो देखिए एक डिब्बी ले ली है और जब तेल अच्छे से ठंडा हो जाए तब हमें इसके अंदर इसको डाल लेना है। बहुत ज़्यादा मात्रा में मत बनाइएगा, वरना ना ज़्यादा बना लेंगे तो रखे रखे क्या होगा, इस कपूर की जो खुशबू है वो खत्म हो जाएगी। इसलिए थोड़ा सा ही बनाइए, लगभग एक बार को आपको जुकाम खांसी जो भी हो तो उसमें ही ये निपट जाए अच्छे से। तो ये हमारा बहुत ही सस्ते में घर का बना हुआ बाम बनके तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छा है, किस तरह से यूज़ करना है वो भी मैं आपको बता दूंगी आगे। साथ ही आपको एक बात और बताना चाहती हूँ कि मैं जो भी अपने चैनल पे नुस्खे शेयर करती हूँ कोई बच्चों के लिए मैं शेयर नहीं करती हूँ। बच्चों को आप ना लगाएं और ना ही किसी गर्भवती स्त्री यानी प्रेग्नेंट लेडी को लगाना है, ना ही बहुत ही ज़्यादा बूढ़े लोगों को इसे लगाना है। बहुत ही ज़्यादा छोटे बच्चे हैं तो आप क्या करिए, सरसों का तेल ही अगर उनकी छाती पे मल देंगे ना, अच्छे से माथे में मल देंगे, छाती पे मल देंगे, वो सिर्फ सरसों का तेल ही उन्हें बहुत ही ज़्यादा फायदा करेगा। कोई भी विक्स आपको लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप कोई विक्स वगैरह लगाते भी हैं तो किसी डॉक्टर से पूछ कर ही हमें विक्स लगानी चाहिए बच्चे के, क्योंकि जो बच्चों की विक्स आती है ना वो अलग आती है। तो देखिए ये जो तेल है अच्छे से हमें अपने माथे पे मल लेना है। अगर आपको सर दर्द हो रहा हो, साथ ही अगर सीने में आपके जकड़न हो, आपके सीने में बलगम भरा हुआ हो, या फिर आपको सांस लेने में कोई भी दिक्कत हो रही है तो हल्का सा
आप तेल ले लीजिए और बढ़िया से इसकी मालिश करनी है। शाम को करिएगा तो ज़्यादा फायदा होगा। और ये तेल आप देखेंगे आपको एकदम जादू की तरह फायदा करेगा। पैरों में भी आपको इसको लगाना है। मैं एक बढ़िया सा तरीका आपको बता देती हूँ। पैरों को शाम को सोते वक्त आपको साफ कर लेना है और पैरों में इसकी हल्का सा मालिश करनी है। यानी बहुत सारा तेल ले लिया, थोड़ा सा तेल लीजिएगा, बढ़िया से इसकी मालिश कीजिएगा दोनों तलवों की। बस मालिश भर से ही देखेंगे आपका सर्दी जुकाम खांसी छू मंतर हो जाएगा। आपको कोई मेडिसिन की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन इस नुस्खे के साथ साथ आपको गर्म चीजें खानी है अगर सर्दी जुकाम हो जाता है तो, और ठंडी चीजों से परहेज करना है, खट्टी चीजों से परहेज करना है। तो सच बताऊं मैं तो आधी जो बीमारी होती है ना हमारी, परहेज से ही चली जाती है। अगर आपको कोई भी बीमारी है, आप सबसे पहले परहेज करना चालू कर दीजिए, देखिएगा बहुत जल्दी वो बीमारी बिना दवाई के ही सही हो जाएगी। तो देखिए यहाँ पे फिर हमें क्या करना है, कोई भी सॉक्स आप ले सकते हैं, इसको पहन लेना है और इसके बाद आप सो जाइए। इतना करने से ही आप सुबह जब उठेंगे ना तो देखेंगे आपको गजब का फायदा होगा। बहुत ही बढ़िया नुस्खा मैंने शेयर किया है आपसे। तो आई होप आज का वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा हेल्पफुल रहा हो। अगर कुछ भी समझ नहीं आता तो बेझिझक कमेंट करके आप पूछ सकते हैं, मैं जरूर से आंसर दूंगी। तो देखिए बाबा जी भी यहाँ पे जा रहे हैं और मैं भी इस वीडियो का यहीं पे एंड करती हूँ। जल्दी मिलेंगे ऐसे एक और यूजफुल वीडियो के साथ। बाय बाय एवरीवन एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।